सर देखिए मेरे पास ये फोन है और इसका स्पीकर एकदम महीन आवाज आ रही है इसमें, देखिए। अच्छा, बिल्कुल कम आ रहा है। बिल्कुल कम आ रहा है। ठीक है। साथ में पास में भी रिंग बजता है तो सुनाई नहीं पड़ता। अच्छा, तो यहाँ पे आप साउंड सुन पाएंगे और यहाँ पर आपको शायद हो सकता है हल्की सी साउंड आ रही हो। तो आइए इसको कैसे फिक्स करते हैं देखते हैं इस वीडियो में। तो इस फोन को रिपेयर करने के लिए सबसे पहले मुझे स्पीकर के 2 पैड यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले हमको GR चेक करना होगा। 300 से लेकर 1800 के बीच में आना चाहिए। उसके बाद ऑडियो को प्ले करने के बाद हमको 2 वोल्टेज से लेकर 4 वोल्टेज तक मुझे मिलना चाहिए। और तीसरा जो चेकिंग होगा वो हमारा फ्रीक्वेंसी होगा। तो इन तीनों में से कोई भी चीज, अगर एक भी चीज मिस हुई तो आपका स्पीकर स्लो या फिर नो साउंड या फिर डिस्टर्ब साउंड का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकता है। तो हमने ग्राउंड कर दिया है और जहां पर हम एक टिप्स पे चेक कर रहे हैं, यहाँ पे 460-59 रीडिंग आ रहा है और दूसरे पे अगर हम चेक करते हैं तो देखिए यहाँ पे सेम वही रीडिंग आ रहा है। अब हम लोग वोल्टेज चेक करेंगे और वोल्टेज चेक करने के लिए हमको इनेबल करना पड़ेगा साउंड को। अब हमने यहाँ पे साउंड को इनेबल किया है और अब वोल्टेज चेक करेंगे हम लोग। मल्टीमीटर को वोल्टेज मोड में रखेंगे। यहाँ पे ब्लैक प्रोब को हमने ग्राउंड कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे 1.6 मिल रहा है और दूसरे पैड पे हम देख पा रहे हैं 1.6 मिल रहा है। मतलब कि यहाँ पर जो वोल्टेज है 2 वोल्टेज से कम आ रहा है। इसके वजह से भी हमारा ऑडियो स्लो हो सकता है। तो ये जो लाइन है कहां से कनेक्ट होती है? ये जो लाइन कनेक्ट होती है ये हमारे ऑडियो के PA से कनेक्ट होती है। तो चलिए यहां पर देखिए, ये मेरा ऑडियो का PA है और हो सकता है जो प्रॉब्लम है मेरा या तो ऑडियो के PA में है और या तो मेरा EL सिग्नल कम आएगा तो भी हमारा ये जो साउंड है वो कम हो सकता है। तो आइए EL सिग्नल भी साथ में चेक कर लेते हैं। यहां पर आप देख पाएंगे EL सिग्नल जो है 1.8 वोल्टेज आ रहा है और VPH भी लगे हाथ चेक कर लेते हैं। यहां पर 3.8 मतलब VPH और 1.8 EL सिग्नल का लाइन बिल्कुल ओके है। अब जो प्रॉब्लम है या तो हमारा ऑडियो का PA खराब है या तो मेरा कमांड लाइन का प्रॉब्लम होगा, तो भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। अब यहाँ पे फोन को हम स्विच ऑफ कर लेंगे। अंदर अब ये जो लाइन है मेरी ये ऑडियो IC से कनेक्ट हो रही है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे 734 GR देखने को मिल रहा है और ये हमारा निगेटिव की लाइन है। तो यहाँ पर देखिए बीप के साथ आ रहा है यहाँ पे। और अब देखते हैं अंदर की तरफ कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है हमारा लाइन। देख पाएंगे यहाँ तक कनेक्टेड लाइन, देख पाएंगे ये भी हमारा बीप आ रहा है। मतलब कि IC के पैड से लेके बाहर कंपोनेंट तक हमारा बीप मिल रहा है। अब सीधे हम लोग IC को चेंज करते हैं और चेक करते हैं मेरा ऑडियो चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर सेम उसी ऑडियो PA को हमने वापस से रिवॉल्व करके लगाया है और अब चेक करते हैं कि हमारा जो साउंड है जो कम आ रहा था अभी इनहेंस हुआ है कि नहीं। यहाँ पे ऑडियो को दोबारा से प्ले किया है और अब चेक करते हैं हमारा वोल्टेज कितना आ रहा है। यहाँ पे पहले 1.6 आ रहा था हमारा वोल्टेज, अब यहाँ पर वोल्टेज देख पाएंगे 2.8 वोल्टेज आ गया है। और दूसरे पे चेक कर रहे हैं यहां पर भी 2.8 वोल्टेज, मतलब कि पहले 1.6 1.7 था, अभी 2.8 वोल्टेज आ गया है। अब चेक करते हैं हमारा जो साउंड पहले स्लो आ रहा था वो अभी तेज हुआ है कि नहीं। तो यहां पर आप देख पाएंगे हमारा साउंड बिल्कुल चकाचक आ गया। भाई जी सर आ चुका है। तो बताइए इसमें हमने क्या किया है? इसका सर आपने आवाज सही किया और वो इस तरीके से किया है आपने कि इसका जो PA IC था हाँ वो रिवॉल्व करके दोबारा से डाल दिया। अगर मान के चलिए उससे सही नहीं होता तो क्या करते हैं? हमको आगे जाना पड़ता, तो चेंज करना पड़ता ना जी। चलिए वेरी गुड, थैंक यू सो मच वीडियो कंप्लीट देखने के लिए। और इस तरीके का प्रॉब्लम आपके साथ भी आ सकता है। इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और इस वीडियो को शेयर भी करिए ताकि लोगों तक पहुंचे। और आप भी चाहते हैं अगर मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखना तो मुझे बताइए काम सीख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल सर, आंख बंद करके ठीक है, थैंक यू।